नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में जिसका नाम है योर फार्मासिस्ट। मैं हूं कमलेश। आज हम लाए हैं एक सिरप जो कि ड्राई कफ में यूज होता है मेनली बच्चों के लिए, जिसका नाम है कोडी स्टार DX। चलिए जो बात करें इसे कंपनी है मैनकाइंड, इंडिया की जानी मानी कंपनी है। और यह दवा केवल ये शेड्यूल H की ड्रग है, तो आप कृपया डॉक्टर के सलाह से ही लें। चलिए बात करते हैं इसके केमिकल कंपोजिशन की। केमिकल कंपोजिशन में अगर आप 5 ml इस ड्रग को कंटेन करते हैं तो आप डेक्स्ट्रोमेथॉर्फेन IP 10 mg कंटेन करेंगे। और जो दूसरा ड्रग है वो है क्लोरफेनरामाइन मैलिएट 4 mg आप कंज्यूम करते हैं। चलिए अगर हम इसके बात करें इसका मोड ऑफ एक्शन है, जो फंक्शन कैसे करता है और इसकी डोजिंग के बारे में, तो इससे रिलेटेड वीडियो मैं पहले ही बना चुका हूं। मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप कैसे चेक कर लीजिएगा। क्योंकि बस वो कंपनी चेंज है, उसका नाम है एलेक्स जूनियर। बस ये मैनकाइंड का है और वो किसी और कंपनी का है। बस थोड़ा इससे कम नामी है थोड़ा ये कुछ, क्योंकि मैनकाइंड थोड़ी फेमस और बड़ी कंपनी इंडिया की, वो छोटी कंपनी, लेकिन केमिकल कंस्टिट्यूएंट बिल्कुल सेम है। तो केमिकल सेम होने से उसका मैग्नीशियम एक्शन भी सेम होता है। इसलिए मैंने उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया, आप चेक कर लिए। आपका यह वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।